हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं आपकी दोस्त शशि आ गई हूँ एक और नए वीडियो के साथ। तो जैसा कि मैं लेबर रूम का बता रही थी, तो लेबर रूम में एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट होता है जो बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। देखते ही आप जान गए होंगे, ये डॉपलर है जिससे पेशेंट के बच्चे का फीटल हार्ट रेट लेते हैं हम जब वो वुम में रहता है। नॉर्मल हमारा 140 से 160 हमारा होता है। अगर 160 से ऊपर जाता है तो हमें तुरंत डॉक्टर को इन्फॉर्म करना है। जेली का यूज़ करके हम इसको देखते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। थैंक यू।